क्या आपको पता है कि आप खुली आंख के साथ छींक नहीं सकते? इसका जवाब हमारे दिमाग के अंदर छिपा है। जब कोई डस्ट या वायरस नाक में घुसता है तो दिमाग को सिग्नल मिलता है। दिमाग नर्वस सिस्टम को कमांड देता है कि सारी मसल्स को टाइट करो। इसमें आपकी आंखों की मसल्स भी शामिल होती है जो ऑटोमेटिक बैंड हो जाती है। ये दिमाग का एक ऑटोमेटिक रिफ्लेक्स एक्शन है जो आंखों को बचता है।